ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको इसकी प्रॉब्लम चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये देखें यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आ रही। तो इसको हम अब ओपन करते हैं। स्क्रू मैंने ओपन कर लिए। ये देखें, स्पीकर पहले भी किसी ने चेंज किया, लेकिन मसला इसके बोर्ड में। स्पीकर उतार के पहले हम स्पीकर पर चेक करते हैं मीटर से। स्पीकर को चेक करेंगे, मीटर को सेट करेंगे बजर मोड की रेंज में, तब स्पीकर को चेक करेंगे इसकी दोनों वायरों को मीटर से। ये देखें, बीप दे रहा है, स्पीकर ओके। अब हम इसकी दोनों पॉइंटों की रीडिंग चेक करेंगे। ब्लैक रेड को करेंगे ग्राउंड, रिवर्स बायस पे चेक करेंगे। ये देखें, ये जो प्लस पॉइंट है इस पर रीडिंग आ रही है, जो नेगेटिव है इस पर रीडिंग नहीं आ रही। तो इसको हम अपने ट्रेस आउट करना है कैसे। एक फ्रॉड को हम करेंगे प्लस पे, चेक करेंगे इसका जो पॉइंट है वो आगे कहाँ पे जा रहा है। यहाँ से यहाँ पे ये कुछ डाइवर्ट वगैरह, ये देखें, ये प्लस की जो लाइन है वो इस कॉइल पे आ रही है। और इसी तरह हम नेगेटिव की चेक करते हैं। देखिए, यहाँ से ये कॉइल उतरी हुई है, ये एक साइड पे बीप दे रही है, दूसरी पे नहीं दे रही। तो अब हमने करना क्या है, यहाँ तो ये जो कॉइल उतरी है यहाँ से, यहाँ पे कॉइल लगानी है, यहाँ इसको जंपर कर देना। जंपर करके भी हमारा काम हो जाएगा। इसको मैं जंपर करता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें दोस्तों, यहाँ पे ये मैंने जंपर कर दिया। ये देखें इधर। तो मैं आपको इसकी रीडिंग चेक करवाता हूँ। प्लस पे तो आ रही है रीडिंग पहले। अब ये नेगेटिव की चेक करते हैं। ये देखें, नेगेटिव पे भी रीडिंग आ चुकी है, जो पहले रीडिंग नहीं थी आ रही। मैंने आपको बताया कि इसकी हमने पहले प्लस जो पॉइंट था उसकी ट्रेसिंग की, उसके साथ ही फिर इसका जो नेगेटिव पॉइंट था उसको ट्रेस आउट करके इसको जंपर किया। तो अब हम इसको लगा के चेक करते हैं। अब इसकी साउंड चेक करते हैं। ये देखिए, स्टार्टअप पे ही साउंड आ चुकी है। ये देखें दोस्तों, ये हमारा स्पीकर वर्क कर रहा है, जो पहले वर्क नहीं कर रहा था। तो इसका स्पीकर पहले भी किसी ने चेंज किया, लेकिन बोर्ड में इशू की वजह से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो मैंने आपको बताया कि इसको कैसे चेक किया और इसको कैसे रिपेयर किया। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।